अभी आप सीखेंगे पंछियों के नाम। डक, डक मीन्स बत्तख। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। कॉक, कॉक मीन्स मुर्गा। वल्चर, वल्चर मीन्स गिद्ध। हेन, हेन मीन्स मुर्गी। टर्की, टर्की मीन्स टर्की। पैरोट, पैरोट मीन्स तोता। ऑल, ऑल मीन्स उल्लू। क्राउ, क्राउ मीन्स कौवा। क्रेन, क्रेन मीन्स सारस। पीकॉक, पीकॉक मीन्स मोर।